बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप लोग सब कैसे हैं? और अल्लाह का शुक्र है मैं भी ठीक ठाक हूँ। और आज का दिन मेरे लिए बहुत लकी है। मुझे आज बहुत खुशी हो रही है क्योंकि आज यूट्यूब वालों की तरफ से मुझे अवार्ड मिला है। और ये अवार्ड जो है वो मेरी मेहनत का सिला है, और ये मेहनत का सिला आप लोगों ने अप्रिशिएट किया, आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करा और मेरी वीडियो को लाइक करा। उन तमाम जो भी लोग हैं उनका मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहूँगी कि आपके ताउन से ही आज ही मुझे अवार्ड मिला है। और ये अवार्ड मेरा नहीं है, बल्कि मेरे जितने भी सब्सक्राइबर हैं, जितने मेरे व्यूज़ हैं, उन सब का है ये। क्योंकि आप लोगों के बगैर मैं कुछ भी नहीं, और आप लोगों के ताउन से आज माशाल्लाह माशाल्लाह मेरी आज जो फैमिली मेम्बर है, आज मेरे 1,20,000 हो गए। ये मेरे लिए कोई सबसे बड़ी खुशी की बात है, कोई कम खुशी की बात नहीं है। और आज जब मैं सुबह नाश्ता बना रही थी तो TCS की गाड़ी आई और मुझे यकीन नहीं आया कि मुझे जो है यूट्यूब वालों की तरफ से अच्छी कारकर्दगी पे मुझे यूट्यूब की तरफ से अवार्ड मिला है। और अभी तक मैंने उसको ओपन नहीं किया, मैं आप लोगों के साथ ओपन करूँगी। और सबसे पहले मैंने तो शुक्राने की नमाज़ अदा करी कि अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ताला ने मेरी मेहनत का सिला दिया और इतने अच्छे अच्छे मेरे व्यूज़ से मिलाया। तो आप लोगों के साथ मैं खोलूँगी अपने अवार्ड को। तो देखिए ये आया है यूट्यूब से अवार्ड, और इसको मेरा दिल नहीं कर रहा कि मैं इसको खोलूँ। मैं इसकी जो पैकिंग है इसी को देखकर मैं बहुत खुश हो रही हूँ और बहुत अच्छा लग रहा है मुझे। आप यकीन करें कि मुझे यकीन नहीं था कि मेरा चैनल इतना ग्रो करेगा और आप लोग मेरा इतना साथ देंगे। तो इसको खैर ओपन तो करके मुझे दिखाना है, मैं अभी ओपन करती हूँ। ये सर्टिफिकेट दिया है उन्होंने, और सिल्वर बटन माशाल्लाह ये रहा। तो ये देखिए ये लिखा हुआ कुकिंग विद शबाना फॉर पासिंग 1,00,000 सब्सक्राइबर यूट्यूब। और बहुत खूबसूरत लग रहा है, बहुत खुशी हो रही है। और पीछे इन्होंने ये बुक भी दी है इसको लटकाने के लिए। काफ़ी कमेंट्स आ रही थी आप लोगों की कि आप बताएं कि आपका चैनल किस तरह से ग्रो हुआ। तो उन लोगों को मैं बताना चाहूँगी कि मैंने काफ़ी मेहनत करी, और पहले मैं घर का भी काम करती थी, फिर उसके बाद में रेसिपी के लिए अलग से स्पेशल बनाती थी, क्योंकि घर के काम करने के बाद में स्पेशल रेसिपी बनाती थी। और ये चैनल मेरे बेटे ने खुलवाया, कहता था कि अम्मी आप इतने अच्छे अच्छे खाने बनाती हैं तो चैनल खोलो। खैर मुझे इस बारे में कोई इतना इल्म नहीं था, मैं नेट भी ज़्यादा यूज़ नहीं करती थी, बल्कि मुझे आता ही नहीं था नेट यूज़ करना। मेरे बेटे ने ये सब कुछ मुझे सिखाया। और हत्ता कि मैं बोलती भी बहुत कम थी घर के अंदर, बस काम कर लिया और नमाज़ पढ़ ली, कुरान पाक पढ़ लिया, बस ज़्यादा मैं कोई बात नहीं करती थी। अब तो मैं इतना बोलने लग गई हूँ। मेरे हस्बैंड खुद बोलते हैं कि तुमने इतना बोलना कहाँ से सीख लिया। मैंने कहा पता नहीं मैंने इतना बोलना कहाँ से सीख लिया। और माशाल्लाह से मेरे घर वालों ने भी, सब ने बहुत ताउन किया, मेरे हस्बैंड ने, मेरे बेटे ने और मेरी बेटी ने, बहू ने, सब ने बहुत साथ दिया। और मैंने अपने महल्ले में, अपने रिश्तेदारों में भी किसी को नहीं बताया था, बस वीडियो मैंने डाली थी और फिर उसके बाद में अपलोड करती रही। तो सबसे पहले जो मैंने वीडियो डाली थी वो मेरी थी शाही टुकड़े की, और उसके बाद मैंने खनैया डाली थी। तो खनैया की रेसिपी डालने के बाद मैंने 2-3 महीने तक कोई वीडियो नहीं डाली थी, अपलोड नहीं करी थी। तो जब मैंने देखा उसके अंदर व्यूज़ आना शुरू हो गए तो मुझे भी कुछ शौक़ हुआ कि यार मेरे वीडियो को पसंद कर रहे हैं लोग। और इसी तरह से आहिस्ता आहिस्ता करते मेरे व्यूज़ बढ़ना शुरू हो गए। और फिर रमज़ान में मेरी जो वायरल गई वीडियो वो थी मेरी सहरी की, जो वीडियो अपलोड करी थी, उसमें मुझे काफ़ी अच्छा रिस्पांस दिया। और कहते हैं ना कि हिम्मत करना चाहिए और मेहनत से कभी नहीं घबराना चाहिए। तो मेहनत का सिला अल्लाह ताला ज़रूर देता है। कोई भी काम करें दिल से करें, मेहनत से करें,
तो अल्लाह ताला ज़रूर इसको कामयाब करता है उस काम को। बस ये है कि हमें मैंने कोई वो नहीं करी थी लालच, ना मुझे कोई पैसे का वो था कि मैं ये वीडियो डालूँगी तो मुझे पैसे मिलेंगे। अल्लाह ताला का बहुत शुक्र है, उसका एहसान है, उसका करम है कि मेरे हस्बैंड मुझे काफ़ी सपोर्ट करते हैं और अल्लाह का शुक्र है अपने काम में मसरूफ़ रहते हैं। और मैंने इससे पहले ही बताया था कि हमारी पैंट्स की फैक्ट्री है, मगर मेरा ये शौक़ था जो मैंने चैनल खोला। और अच्छी बात है कि मैं मसरूफ़ रहती हूँ काम के अंदर, और कहते हैं ना खाली दिमाग शैतान का घर होता है, तो अपने आप को मसरूफ़ रखें अच्छे कामों में। और अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग मुसलमान हैं तो हमें अपने दायरे में रह के काम करना चाहिए। हम कोई भी काम करें तो तमीज़ से और अदब से, हमें अदब के दायरे में रह के हमें काम करना चाहिए। ज़रूरी नहीं है कि हमें पापड़ ओढ़ने के लिए अपना दुपट्टा उठा के फेंक दें और इस तरह हम ओपन होके आएँ, तो ये चीज़ अलग हमें जवाब देना है इसका। तो हर चीज़ पैसा नहीं होती मेरे नज़दीक, आप यकीन करें मेरे नज़दीक पैसा हर चीज़ नहीं होती। मैंने हमेशा रिश्तों को अहमियत दी है, अपने ख़ानदान में, अपने घर में हमेशा मैंने रिश्तों को अहमियत दी। मैंने बड़े से बड़ा नुकसान उठाया मगर मुझे कभी भी दुख नहीं हुआ। मगर कोई ज़रा सा मुझसे नाराज़ होता है या मुझसे कोई दूर होता है तो मुझे टेंशन हो जाती है कि ये शख्स भले मुझसे बात नहीं करे मगर नाराज़ नहीं हो। तो यही चीज़ इंसान के अंदर होनी चाहिए, इंसानियत होनी चाहिए। पैसा तो आनी जानी चीज़ है, आज मेरे पास है कल किसी और के पास है, और पैसा तो कहते हैं ना हाथ का मेल है, मगर सबसे जो मेन चीज़ है मेरे नज़दीक वो है इज़्ज़त देना, दूसरों को इज़्ज़त देना, दूसरों को समझना, उसका एहसास का रिश्ता होना चाहिए। जब आपके दिल में एहसास नहीं होगा और जिसके अंदर इंसानियत नहीं होगी वो मेरे नज़दीक इंसान ही नहीं है। मैं यही कहती हूँ कि मेरे बच्चों को भी कोई पैसे से कोई ऐसा लगाव नहीं है। बस हम लोग हर अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, अल्लाह का बहुत एहसान है, हर चीज़ है, मगर मेरे बच्चे भी कोई वो नहीं करते कि पैसे की तरफ भाग रहे हैं या लपक रहे हैं। हम लोग बस सिर्फ मेहनत करते हैं। मुझे शौक़ है ये काम करने का और अच्छा लगता है मुझे। तो इस खुशी में मैंने पहले सोचा था कि सिल्वर बटन जब मुझे मिलेगा तो मैं घर में भी छोटी सी पार्टी करूँगी। तो सिल्वर बटन आने की मुझे इतनी खुशी है, मैं इतनी एक्साइटेड हूँ कि मैं पार्टी करूँगी घर के अंदर छोटी सी, जिसमें मेरे घर के मेंबर होंगे और इंशाल्लाह आपको भी मैं उस पार्टी में शरीक करूँगी। और एक पार्टी रखूँगी मैं अपने सब्सक्राइबर के लिए जो हैदराबाद के सब्सक्राइबर हैं, क्योंकि ज़्यादातर मेरे सब्सक्राइबर दूर रहते हैं तो वो तो नहीं आ पाएंगे, मगर वो इस वीडियो के ज़रिए ज़रूर शरीक होंगे। तो जो हैदराबाद की मेरी सिस्टर हैं, सिर्फ लेडीज़ की पार्टी होगी, तो आप लोग इसमें आइएगा। और कहाँ आएंगे आप लोग और किस दिन आएंगे वो मैं ज़रूर बताऊंगी। आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करें और मुझसे बात करें, फिर मैं इंशाल्लाह आपसे बात करके बताऊंगी कि आपको कहाँ आना है और फिर हम इंजॉय करेंगे। और इंस्टाग्राम पे मेरी आईडी है कुकिंग विद शबाना के नाम से, तो आप इंस्टाग्राम पे आप फॉलो कर सकते हैं। मैं इंशाल्लाह आपसे बात करके आपको बताऊँगी कि आपको किस टाइम आना है और किस दिन आना है और कहाँ आना है। और ये पार्टी हमारी लेडीज़ की होगी, जो मेरी सिस्टर हैं उनके लिए मैं रख रही हूँ, और एंजॉय करेंगे हम। आपसे मैं मुलाकात भी करूँगी और इंशाल्लाह लंच भी करेंगे हम साथ में। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट्स करना ना भूलिएगा। और कहते हैं ना कि जो दूसरों की खुशियों में शरीक होता है अल्लाह ताला उनको उनकी खुशियों में खुशी रखता है और खुश होता है उनसे। तो आप लोग मेरी खुशियों में शरीक होते हैं और मुझे अच्छी अच्छी कमेंट्स करते हैं। उन सब की बातों के लिए मैं आपका एक बार फिर तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। आप बहुत अच्छी अच्छी कमेंट्स करते हैं, आप मुझसे मोहब्बत करते हैं, दुआएं देते हैं। तो मेरी तरफ से भी आप सबको बहुत सारी ढेर सारी दुआएं। अल्लाह पाक आपको बहुत बहुत खुश रखे, सेहत तंदुरुस्ती दे, कोई भी परेशानी हो, कोई भी तकलीफ़ हो वो अल्लाह ताला अपनी रहमत से दूर कर दे। फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।